डिस्कवरी में चलते हैं। आपका स्वागत। फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैं आप सबको कैसी लगी, मेरा हेयर स्टाइल आपको कैसा लग रहा है? तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए पार्ट 2 गिफ्ट अनबॉक्सिंग कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आइए गिफ्ट अनबॉक्स करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरी मासी ने गिफ्ट किया है यूनिकॉर्न किट। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। आपको इसमें सारी आइटम्स मिल जाएगी। ये क्रेयॉन्स है। शुरुआत क्रेयॉन से करते हैं क्योंकि मेरे को क्रेयॉन बहुत पसंद है। इसमें आपको 6 क्रेयॉन्स मिल जाएंगे। देखिए, ये है टोटली 6 क्रेयॉन्स। तो फ्रेंड्स, ये रेजर एंड शॉर्पनर है। यूनिकॉर्न भी बना है इस पे और ये पिंक कलर है। पिंक इज माय फेवरेट। ये यूनिकॉर्न पेंसिल है एंड तो फ्रेंड्स, ये यूनिकॉर्न पेंसिल है और ये यूनिकॉर्न स्केल है। फ्रेंड्स, ये यूनिकॉर्न पेंसिल बॉक्स है। इसमें आपको इतना स्पेस मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये हमारे यूनिकॉर्न ज्योमेट्री बॉक्स। चलो इसको भी ओपन करते हैं। इसमें आपको तो फ्रेंड्स, इसमें पेंसिल मिल जाएगी आपको और इसमें मार्कर भी है। इसको मैं व्हाइट बोर्ड पे आपको चलाते दिखाऊंगी। इसमें भी रेजर है, यूनिकॉर्न रेजर माय फेवरेट एंड पिंक शॉर्पनर। देखिए, व्हाइट बोर्ड है ज्योमेट्री बॉक्स में और ये मार्कर है। तो फ्रेंड्स, इसमें आप अपना नेम लिख के बता देखिए, ये मार्कर काम कर रहा है व्हाइट बोर्ड पे। तो फ्रेंड्स, इसी नाम पर मेरी वीडियो को लाइक कर दो। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट आइटम बर्गर शॉर्पनर विद इरेजर। चलो उसको भी अनबॉक्सिंग करते हैं। आपको पता है मैं फूडी हूँ, तो मेरी आइटम्स भी फूडी होती है। फ्रेंड्स, देखो रेजर्स। फ्रेंड्स, ये रेजर है और ये शॉर्पनर है। आपको इसमें इतना स्पेस मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इसमें डस्ट इकट्ठा हो जाएगा जो हम बाद में क्लीन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट आइटम रेनबो पेंसिल है। चलो इसको भी ओपनिंग करते हैं। ये ऐसे आप देख सकते हो, यहाँ से आप इसकी कैप खोलोगे एंड जब ये खत्म हो जाए तो आप पीछे भी लगा लो। फ्रेंड्स, मेरे को इसके पूरे पैकेट में 4 मिली है पेंसिल्स। तो फ्रेंड्स, ये हाइलाइटर है जिसको मेरे को बुक में मार्क करने के लिए चाहिए होता है। चलो इसको भी ओपन करते हैं। आपको पता होगा मेरे को मिनी आइटम बहुत पसंद है, इसलिए मेरे हाइलाइटर्स भी मिनी है। देखिए फ्रेंड्स, ये हाइलाइटर है और ये बहुत अच्छा वर्क करते हैं। फ्रेंड्स, ये येलो हाइलाइटर है। देखो कितना अच्छे वर्क करते हैं। ये भी बहुत अच्छा। तो फ्रेंड्स, ये ब्लू हाइलाइटर है। ये भी आप देख सकते हैं कितना। फ्रेंड्स, ये मिनी हाइलाइटर है। फ्रेंड्स, जिस कलर की वही कैप है वही कलर का हाइलाइटर है।
बार्बी डॉल की मेकअप किट है। इसकी वीडियो मैं आपको अलग से बनाकर दिखाऊंगी। फ्रेंड्स चलो ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए जेली आई शेडो है मेरी डॉल का। तो फ्रेंड्स ये शिमर आई शेडो मेरी डॉल का। तो फ्रेंड्स आइए टेस्ट करते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वर्क कर रहा है। तो ये फ्रेंड्स मेरी डॉल की मेकअप किट, ये मेरी डॉल की लिप बाम एंड फ्रेंड्स ये मेरी डॉल की थ्रेडिंग पेंसिल। तो फ्रेंड्स ये मेरी प्रीति मासी ने गिफ्ट दी है। ये भी कॉम्बी प्रीति मासी ने दिया, वॉच भी प्रीति मासी ने दी। तो फ्रेंड्स ये लाइट वाली और म्यूजिक वाली वॉच है। और ये फ्रेंड्स ये मेरे को रिंग भी गिफ्ट में मिली है। तो फ्रेंड्स आपको मेरा कौन सा आइटम पसंद आया मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना। फ्रेंड्स मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।